हेलो दोस्तों, मैं हूं पूनम गुप्ता। मैं आपके लिए लेके आई हूं कुछ घरेलू उपाय। अगर आप ये नुस्खे आजमाते हो तो आपकी सर्दी खांसी जो है चुटकियों में गायब हो जाएगी और सर्दी खांसी में रामबाण की तरह काम करता है दोस्तों। तो आप इस नुस्खे को ज़रूर आजमाएं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साइड में ही बेल आइकन की घंटी है उसे भी दबा ले, ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आने वाली हर एक वीडियो आप मिस ना कर सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और हाँ दोस्तों, ये काढ़ा किसी को भी आप दे सकते हो, बच्चे को दे सकते हो, बूढ़े को दे सकते हो, किसी भी उम्र के आदमी को दे सकते हो। ये देखिए, काढ़ा बनाने के लिए हमने ले लिया है एक पैन। अभी इसमें हम डालेंगे 1 गिलास पानी। काढ़ा बनाने के लिए क्या क्या चाहिए वो आपको मैं दिखाती हूँ। ये देखिए, कुछ अदरक के टुकड़े ले लिए हैं मैंने और 5-6 काली मिर्च ले लिए है और कुछ इस तरह से मैंने तुलसी के पत्ते निकाल के धो के ले लिए हैं साफ करके। और खांसी में बहुत आरामदायक देती है दोस्तों ये सारी चीज़ें। तो अभी अदरक का काली मिर्च को हम कूट लेंगे, मतलब आप कद्दूकस भी कर सकते हो, नहीं तो कूट के भी ले सकते हो। तो हम कूट लेंगे इसको। अभी इसमें मैं डालूंगी जो मैंने अदरक कूट के लिया है ये, और उसके बाद डालेंगे हम तुलसी के पत्ते जो हमने लिए थे। उसके बाद हम डालेंगे इसमें, ये देखिए, अजवाइन। यह हमारी खांसी ठीक करने में रामबाण की तरह मदद करता है। अभी इसमें डालूंगी मैं थोड़ा सा 1 चुटकी हल्दी। ये देखिए, जो हमारे गले में खराश वगैरह होता है वो निकालने में हमारी हल्दी बहुत मदद करती है और ख़ास करके खांसी के लिए बहुत लाभदायक है ये। क्योंकि आपने अक्सर देखा होगा लोग सर्दियों में दूध में डाल के हल्दी पीते हैं। तो हल्दी, आप कच्चा हल्दी आपके पास हो तो कच्चा हल्दी ले लीजिएगा। अब इसमें आखिरी जो मैं डालूंगी वो देखिए, ये देखिए गुड़, करीब 2 चम्मच होंगे। तो आप गुड़ का, जिसको शुगर का प्रॉब्लम है वो ना डालें, आप ऐसे ही पी सकते हो। ये काढ़े को जब तक उबालना है, जब तक उबल के आधा ना हो जाए। आधा होते ही हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। दोस्तों, जो सारा चीज़ें मैंने इसमें डाला हुआ है वो हमारी खांसी ठीक होने में रामबाण की तरह काम करती है। और आप देखेंगे एक ही बार पीने में आपको बहुत अच्छी रिजल्ट देखने को मिलेगा और आपकी खांसी जो है वो पहले से काफ़ी फ़र्क पड़ जाएगा और आपका खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और हाँ दोस्तों, आप कभी भी काढ़े को दिन भर में 2 बार इस्तेमाल कीजिए, सुबह और शाम। आपको ज़्यादा ही प्रॉब्लम है तो आप 3 बार भी इसे यूज कर सकते हो। आप इसे बना कर स्टोर करके रख सकते हो। और हाँ दोस्तों, इसको गर्म ही पीना है, ठंडा नहीं पीना है, क्योंकि ठंडा आप पियेंगे तो बिल्कुल काम नहीं करेगा। तो आपको गरम गरम ही काढ़े को पीना है, तभी आपकी खांसी में आपको आराम देखने को मिलेगा। अब देख सकते हो ये काढ़ा जो है हमारे आधा उबल के आधा हो चुका है। तो अभी हम इसको छान लेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारा काढ़ा जो है बनके बिल्कुल रेडी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, आपके दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ऐसी ही लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।